हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल रांची क्वीन। एक्चुअली मैं मेरे चैनल का नाम चेंज किया है। सो मैं आज एक नया वीडियो लेकर आई हूँ। ये कोई आलता डिज़ाइन या कोई खाने का रेसिपी का वीडियो नहीं है। ये एक मेडिसिन के ऊपर मैं वीडियो दिया है और ये बहुत ही मेडिसिन मुझे हेल्प किया, इसीलिए मैं ये मेडिसिन का जो वीडियो है डालना चाहती हूँ। क्योंकि मेरे जैसा बहुत सारे माँ को प्रॉब्लम होता है अपने छोटे बच्चे को लेके, सर्दी खांसी को लेके। तो इसीलिए स्पेशली सर्दी के लिए मैं ये वीडियो लेकर आई हूँ। ये जो आप देख रहे हैं, ये जो मेडिसिन देख रहे हैं लिकोप सिरप, ये खास करके बच्चों के लिए है, बड़े के लिए नहीं है। ये बच्चों के लिए है। आप 6 मंथ्स के ऊपर जो बच्चे हैं उस बच्चों को आप दे सकते हैं। तो ये सिरप इतना अच्छा काम करता है। मेरे बेबी को बहुत कफ एंड कोल्ड हो गया था, तो मैंने डॉक्टर को दिखाया तो उसने मुझे यही सिरप प्रिस्क्राइब किया। मेरे बच्चे को होता ही रहता है, थोड़ा सा भी ठंडा लग जाता है तो उसको कफ हो जाता है। तो इस सिरप बहुत ही अच्छे तरह से काम करता है। बस पूरा दिन में, मतलब शाम के टाइम कुछ खाना, भारी खाना खिलाने से पहले इसको हम 2.5 ml बच्चों को पिला देते हैं। मेरे बेबी अभी 8 मंथ का है, तो ये हम दे देते हैं 2.5 ml। ठीक है, और ये बस 6 दिन दिलाना पड़ता है। 6 दिन के बाद उसका सर्दी मतलब ठीक हो जाए तो इसको बंद कर देना है। इसको कंटिन्यूअसली चलाना नहीं है ये सिरप को। तो ये सिरप मैनकाइंड जो है उसका है, कोई भी मेडिकल शॉप से आपको ये परचेस हो जाएगा। लेकिन हम एक बात ज़रूर बोलेंगे कि डोजेस के बारे में हमको उतना नहीं पता। मेरे बेबी 8 मंथ का है, इसीलिए डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया कि 2.5 mg मतलब देने के लिए। लेकिन बड़े के लिए कितना होगा ये हम नहीं जानते। लेकिन मेरे बेबी को हम 6 मंथ्स के बाद से ही दिखा रहे हैं, तो 2.5 mg ही डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया। ये देखिए यहाँ लिखा हुआ है 2.5 ml, सॉरी mg नहीं ml। एक बार 6 दिन देना पड़ेगा और शाम के टाइम। तो ये सिरप बहुत ही, इसका नाम है लिकोप सिरप। तो ये सिरप बहुत ही अच्छा होता है और इसका जो प्राइस है हम आपको बोल देते हैं, ज़्यादा प्राइस भी नहीं है। ये 35.20, ठीक है। ये आपको दुकान में 35 रुपीज़ में ही मिल जाएगा। और ये मैनकाइंड फार्मा लिमिटेड का प्रोडक्ट है। तो फ्रेंड, आपका मतलब आप सभी का, किसी किसी का बच्चे को 6 मंथ से 8 मंथ तक हो या 9 मंथ तक हो, आप जब उसको ज़्यादा कोल्ड हो जाएगा, ज़्यादा कफ हो जाएगा, तो मतलब नाक बहने लगेगा, छींकेगा, तो आप ये सिरप 2.5 ml 6 दिन देकर एक बार देखिए। बहुत ही अच्छा काम करता है और ये मैं डॉक्टर से जान के खिला रही हूँ उसको। तो आप भी एक बार डॉक्टर को दिखा लीजिएगा। लेकिन ये सिरप बहुत ही काम करता है, बहुत ही बेनिफिट देता है। तो फ्रेंड, आज मेरा वीडियो इतना ही तक था। आई होप आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगा होगा और थोड़ा सा भी हेल्प हो ये इस वीडियो लेके सुन के या देख के, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ऐसा और भी वीडियो आप लोगों को लगेगा तो मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। बाय बाय।